सांस लेने में तकलीफ होने लगी है, बार बार सूखी खांसी आ रही है, सोते हुए घबराहट आदि की समस्या हो रही है, तो ऐसे में एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक दवाई होती है वसा अरिष्ट। वसा अरिष्ट का आपको प्रयोग करना होता है 4-4 चम्मच खाने के बाद सुबह शाम गर्म जल में मिलाकर। सम मात्रा जल मतलब 4 चम्मच दवाई की 4 चम्मच पानी की मिलाकर आप खाने के लगभग आधा घंटा बाद इसका सेवन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा इस दौरान आपको परहेज क्या रखने हैं। ठंडी तासीर वाली चीजें आपको नहीं खानी है। दूध से बनी चीजें जितना अवॉइड करेंगे खांसी में आपके लिए उतना अच्छा होने वाला है। अदरक, काली मिर्च आदि का काढ़ा आप दिन में 1-2 बार ले सकते हैं, वो आपको बहुत अच्छे परिणाम इसमें देने वाला है। फास्ट फूड या फ्रोजन फूड्स आपके जितने भी होंगे वो आपके बंद रखने